सेहत याब। गार में वापसी के कुछ दिन बाद एक सुबह जरतुश्त पागलों की तरह बिस्तर से उछला, खौफनाक आवाज में चीखता हुआ, जैसे बिस्तर पर कोई और पड़ा हो जो उठना नहीं चाहता। उसकी आवाज ऐसे गूंजी कि उसके जानवर खौफजदा होकर दौड़े आए और जरतुश्त की गार के आसपास की तमाम गारों और छुपने की जगहों से सारे जानवर भाग निकले, उड़ते, फड़फड़ाते, रेंगते, छलांग लगाते, जिसके जैसे पांव या पर थे। जरतुश्त बोला, उठ ए गहरी सोच, मेरी गहराई से उठ। मैं तेरा मुर्गे सहर हूँ, ए सोए हुए कीड़े, उठ उठ। मेरी आवाज जल्दी तुझे जगा देगी। कानों की जंजीरें खोल, सुन, मैं तुझे सुनना चाहता हूँ। उठ उठ। यहाँ गरज काफी है कि कब्रें भी सुन लें। आंखों से नींद, धुंधलापन और अंधापन साफ कर, आंखों से भी सुन। मेरी आवाज पैदाइशी अंधों के लिए भी दवा है, और जब तू जाग जाए तो हमेशा जागता रहे। मेरी आदत नहीं कि दादियों को जगाऊं और फिर कहूं कि सो जाओ। हिल रही है, खींच रही है, खड़क रही है, उठ उठ। खड़कना नहीं, मुझसे बोल। जरतुश्त बेखुदा तुझे पुकार रहा है। मैं जरतुश्त, जिंदगी का वकील, दुख का वकील, दायरे का वकील, तुझे पुकार रहा हूँ। मेरी सबसे गहरी सोच आ रही है, सुन रहा हूँ। मेरी गहराई बोल रही है। मैंने अपनी आखिरी गहराई को रोशनी में ला खड़ा किया। आजा, हाथ दे, हाँ छोड़, हाँ घिन घिन घिन, अफसोस मुझ पर। ये अल्फाज कहते ही जरतुश्त मुर्दे की तरह गिर पड़ा और बहुत देर तक मुर्दों जैसा रहा। जब होश आया तो पीला और कांपता हुआ था। लेटा रहा, खाया पिया कुछ नहीं। ये हालत उस पर 7 दिन रही। उसके जानवर दिन रात उसके पास रहे, सिवाय उकाब के जो खाना लाने उड़ता था। जो कुछ उकाब लाया जरतुश्त के बिस्तर पर रखता गया। आखिरकार जरतुश्त पीले सुर्ख बेर, अंगूर, गुलाबी सेब, खुशबूदार जड़ी बूटियों और सनोबरी ठगों के दरमियान लेटा था। उसके पांव तले 2 भेड़ें पड़ी थी जो उकाब ने बड़ी मुश्किल से चरवाहे से छीनी थी। 7 दिन बाद जरतुश्त बिस्तर पर उठकर बैठा, एक गुलाबी सेब हाथ में लिया, सूंघा, खुशबू अच्छी लगी। तब जानवरों को लगा कि अब बात करने का वक्त है। ए जरतुश्त, उन्होंने पूछा, 7 दिन से भारी आंखों से यूं पड़े हो, अब पांव पर नहीं खड़े होगे? गार से बाहर निकलो, दुनिया तुम्हारा बाग की तरह इंतजार कर रही है। हवा भारी खुशबू से लदी है जो तुम्हें चाहती है। सारे नाले तुम्हारे पीछे भागना चाहते हैं। 7 दिन से अकेले हो, सब चीजें तुम्हारी तड़प में हैं। बाहर निकलो, सब तुम्हारे डॉक्टर बनना चाहते हैं। क्या कोई नया इल्म आया है, तल्ख और भारी इल्म? तुम खमीर उठे आटे की तरह पड़े हो। तुम्हारी रूह उठी और किनारों से बाहर बह रही है। ऐ मेरे जानवरों, जरतुश्त बोला, बोलते रहो, मैं सुनता हूँ। तुम्हारी बातें कितनी ताजगी देती हैं। जहाँ बातें होती हैं दुनिया बाग लगती है। अल्फाज और मौसीकी की आवाज़ें कितनी मीठी हैं। क्या ये पुल नहीं जो हमेशा अलग रहने वाली चीज़ों को जोड़ते हैं? हर रूह अपनी दुनिया है, हर रूह के लिए दूसरी रूह आखरत है। सबसे मिलती जुलती चीज़ों के दरमियान ज़ाहिरी खूबसूरती सबसे ज़्यादा है, क्योंकि सबसे छोटा फासला सबसे मुश्किल होता है। मेरे लिए बाहर क्या है? बाहर कुछ नहीं, मगर मौसीकी सुनते ही हम भूल जाते हैं। कितना अच्छा है ये भूलना। चीज़ें नाम और मौसीकी की आवाज़ें इसलिए पाती हैं कि इंसान उनसे ताजगी पाए। बोलना एक खूबसूरत बेवकूफ़ी है, इससे इंसान सब चीज़ों पर नाचता है। बोलना और मौसीकी के झूठ कितने मीठे हैं, इन पर हमारी मोहब्बत रंगीन कौसे कज़ा पर नाचती है। ए जरतुश्त, जानवरों ने कहा, जो हमारी तरह सोचते हैं उनके लिए तो सब चीज़ें खुद नाचती हैं, आती हैं, हाथ बढ़ाती हैं, हंसती हैं, भागती हैं, वापस आती हैं। सब जाता है, सब लौटता है। वजूद का पहिया हमेशा घूमता है। सब मरता है, सब फिर खिलता है। वजूद का साल हमेशा दौड़ता है। सब टूटता है, सब फिर जुड़ता है। वजूद का एक ही घर हमेशा बनता है। सब अलग होता है, सब फिर मिलता है। वजूद का हल्का हमेशा खुद से वफादार रहता है। वजूद हर लम्हे से शुरू होता है। वो गेंद हर यहाँ के गिर्द घूमती है। बीच हर जगह है, अब्दियत का रास्ता टेढ़ा है। ए मस्खरो, जरतुश्त ने मुस्कुरा कर कहा,
तुम खूब जानते हो कि 7 दिनों में क्या पूरा हुआ। कोई इफरीत मेरे गले में घुस आया और गला घोंट रहा था। मैंने उसका सर काटा और थूक दिया और तुमने उसका गाना बना लिया। मैं अभी यहाँ लेटा हूँ, इस काटने और थूकने से थका हुआ, अपने छुटकारे से बीमार, और तुम सब देखते रहे। ऐ मेरे जानवरों, तुम भी जालिम हो। तुम भी इंसानों की तरह मेरा बड़ा दर्द देखना चाहते थे, क्योंकि इंसान सबसे जालिम जानवर है। कबड्डी, बैलों की लड़ाई, सूली, इसे सबसे ज़्यादा मज़ा यहाँ आता है जब इसने जहन्नम घड़ा। वो इसकी ज़मीन पर जन्नत थी। जब बड़ा आदमी चीखता है, छोटा आदमी दौड़ता है, मुंह से झाग लटकती है, वो इसे रहम कहते हैं। छोटा आदमी, ख़ास तौर पर शायर, ज़िंदगी पर कितने जोश से इल्ज़ाम लगाता है। सुनो, मगर ये ना भूलो कि हर इल्ज़ाम में खुशी छुपी होती है। ऐसे ज़िंदगी पर इल्ज़ाम लगाने वालों को जिंदगी एक नज़र से हरा देती है। मुझसे प्यार है? वो बेशर्मी से पूछती है। ज़रा ठहरो, अभी तुम्हारे लिए वक्त नहीं। इंसान खुद पर सबसे बड़ा जालिम है। जो गुनहगार, सलीब उठाने वाले, तौबा करने वाले कहलाते हैं, उनकी शिकायत और इल्ज़ाम में लज्जत ना देखो। और मैं खुद क्या ज़िंदगी पर इल्ज़ाम लगाना चाहता हूँ? ऐ जानवरों, मैंने बस ये सीखा कि इंसान में सबसे बुरी चीज़ उसके सबसे अच्छे के लिए ज़रूरी है। उसकी सबसे बुरी चीज़ उसकी सबसे बड़ी ताकत है। सबसे सख्त पत्थर सबसे बड़े तख्लीक़कार के लिए इंसान को बेहतर और ज़्यादा बुरा होना पड़ेगा। ये जानना कि इंसान बुरा है कोई अजाब की सूली नहीं, मगर मैं इससे पहले कभी ना चीखा था। अफसोस, इसकी सबसे बुरी चीज़ इतनी छोटी है। अफसोस, इसका सबसे अच्छा भी इतना छोटा है। इंसान से बड़ी घुन मेरा गला घोंट रही थी। संतों की पेशगोई सच हो रही थी। सब एक है, कुछ भी काबिल नहीं। इल्म गला घोंटता है। लंबी शाम मेरे आगे लंगड़ा रही थी। मौत सी नशा वाली उदासी जमाइयाँ ले रही थी। वो छोटा आदमी जिससे तू तंग है हमेशा लौटता है। मेरी उदासी जमाई ले रही थी, पाँव घसीट रही थी, सो न पा रही थी। इंसानी ज़मीन मेरे लिए गार बन गई। इसका सीना धंस गया। सब जीता जागता इंसान की सड़ान और हड्डियां और पुराना माजी बन गया। मेरी आहें कब्रों पर बैठी उठ न सकी। मेरी आहें और सवाल दिन रात टरटराती, गला घोंटती, काटती, रोती। अफसोस, इंसान हमेशा लौटता है। छोटा आदमी हमेशा लौटता है। मैंने दोनों को नंगा देखा था, सबसे बड़े और सबसे छोटे को, बहुत मिलता जुलता, बड़ा भी बहुत इंसानी, बड़ा भी बहुत छोटा। ये मेरी इंसान से घिन थी और छोटे के लिए भी अबदी वापसी। ये सारे वजूद से घिन थी। अफसोस, घिन घिन घिन। ज़रतुश्त यूं बोला, आहें भरता कांपता। उसे अपनी बीमारी याद आ रही थी, मगर जानवरों ने मजीद बोलने न दिया। मजीद ना बोलो ऐसी हथियाब, जानवरों ने कहा। बाहर निकलो, जहाँ दुनिया बाग की तरह तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। गुलाबों, मक्खियों, कबूतरों के झुरमुटों के पास जाओ, ख़ास तौर पर गाने वाले परिंदों के पास। उनसे गाना सीखो। सेहतयाब को गाना चाहिए, सेहतमंद का बोलना। और जब सेहतमंद भी गाना चाहे, वो सेहतयाब से मुख्तलिफ गाना चाहे। ऐ मस्खरों और हर्डी गर्डी वालों, खामोश। ज़रतुश्त ने जानवरों पर मुस्कुरा कर कहा, तुम खूब जानते हो कि 7 दिनों में मैंने अपने लिए क्या तसल्ली घड़ी। फिर गाना पड़ेगा। यही तसल्ली और यही सेहतयाबी मैंने खुद घड़ी। क्या तुम इसका भी हर्डी गर्डी गाना बनाओगे? मजीद ना बोलो, जानवरों ने फिर कहा। बेहतर है पहले एक नया साज तैयार करो। ऐ सेहतयाब, एक नया साज, क्योंकि देखो ऐ ज़रतुश्त, तुम्हारे नए गीतों के लिए नया साज चाहिए। गाना और जोश मारे ऐ ज़रतुश्त, नए गीतों से रूह शिफा पाए, ताकि अपनी बड़ी तकदीर तुम उठा सको, जो अब तक किसी इंसान की तकदीर न थी। तुम्हारे जानवर खूब जानते हैं ज़रतुश्त, तुम कौन हो और क्या बनना है। देखो, तुम अबदी वापसी के उस्ताद हो। यही अब तुम्हारी तकदीर है। ये दर्स तुम्हें पहले देना है। ये बड़ी तकदीर तुम्हारे लिए सबसे खतरा और बीमारी कैसे ना हो। देखो, हम जानते हैं तुम क्या सिखाते हो। सब कुछ अबदी तौर पर लौटता है, हम खुद भी। हम पहले लातादाद बार गुजर चुके हैं। सब चीज़ें हमारे साथ। तुम सिखाते हो कि होने का एक बड़ा साल है, एक दो हैकल साल।
جو ریت گھڑی کی طرح بار بار الٹتا ہے، نیا بہتا ہے۔ یہ سارے سال سب سے بڑی اور چھوٹی باتوں میں ایک جیسے ہیں۔ ہم خود ہر بڑے سال میں خود جیسے ہیں، بڑی اور چھوٹی باتوں میں۔ اور اگر تم اب مر جاؤ اے زرتشت، ہم جانتے ہیں تم خود سے کیا کہو گے، مگر جانور تم سے ابھی مرنے نہ کہیں گے۔ تم بغیر کانپے خوشی سے سانس لیتے کہو گے، کیونکہ بڑا بوجھ اتر جائے گا۔ اے سب سے صبر والے، اب میں مرتا اور سڑتا ہوں، ایک لمحے میں کچھ نہ رہوں گا۔ روحیں بھی جسموں کی طرح فانی ہیں، مگر وہ سببوں کا جال جس میں میں پھنسا ہوں وہ لوٹے گا، مجھے پھر بنائے گا۔ میں خود اس ابدی واپسی کے سببوں کا حصہ ہوں۔ میں لوٹوں گا، اس سورج، اس زمین، اس عقاب، اس سانپ کے ساتھ۔ نہ نئی زندگی، نہ بہتر، نہ ملتی جلتی، میں اسی ایک جیسی زندگی میں ابدی لوٹوں گا، بڑی اور چھوٹی باتوں میں۔ سب چیزوں کی ابدی واپسی پھر سکھائے، زمین اور انسان کی عظیم دوپہر کا درس پھر دینے، انسان کو اعلیٰ انسان پھر بنانے۔ میں نے اپنا درس دیا، اپنے درس پر ٹوٹ گیا، یہ میری ابدی تقدیر ہے۔ سنتوں کی طرح ہلاک ہوتا ہوں۔ اب وہ گھڑی آئی جب نیچے اترنے والا خود کو مبارک دے۔ یوں زرتشت کا نیچے اترنا ختم ہوتا ہے۔ جانوروں نے یہ باتیں کہیں اور خاموش ہو گئے، زرتشت سے کچھ کہنے کی امید میں، مگر زرتشت نے نہ سنا کہ وہ خاموش ہیں۔ وہ بند آنکھوں سے لیٹا تھا جیسے سو رہا ہو، مگر سو نہیں رہا تھا، وہ اپنی روح سے باتیں کر رہا تھا۔ سانپ اور عقاب نے اسے یوں خاموش پایا، اس کی عظیم خاموشی کا احترام کیا اور چپکے سے الگ ہو گئے۔ یوں کہا زرتشت نے، بڑی تڑپ کے بارے میں: اے میری روح، میں نے تجھے سکھایا کہ آج کہے جیسے کبھی اور پہلے کہتی ہے، اور اپنے ناچ پر یہاں وہاں اور ادھر پر ناچ۔ اے میری روح، میں نے تجھے سب کونوں سے چھڑایا، دھول، مکڑیاں اور شام کا اندھیرا جھاڑ دیا۔ اے میری روح، میں نے تجھ سے چھوٹی شرم اور کونے والی نیکی دھو دی، تجھے قائل کیا کہ سورج کی آنکھوں کے سامنے ننگی کھڑی ہو جا۔ طوفان، جسے روح کہتے ہیں، اس سے میں نے تیری لہروں والے سمندر پر پھونکیں ماری، سارے بادل اڑا دیے، اس قاتل پرندے کو بھی مار دیا جسے گناہ کہتے ہیں۔ اے میری روح، میں نے تجھے حق دیا کہ طوفان کی طرح نہیں کہے اور کھلے آسمان کی طرح ہاں کہے۔ اب تو روشنی کی طرح خاموش کھڑی ہے اور نہیں کہنے والے طوفانوں سے گزر جاتی ہے۔ اے میری روح، میں نے تجھے بنائی ہوئی اور نہ بنائی ہوئی چیزوں پر آزادی لوٹا دی، اور کون جانتا ہے جیسے تو جانتی ہے آنے والی چیزوں کا مزہ۔ اے میری روح، میں نے تجھے ایسی حقارت سکھائی جو کیڑے کی طرح کاٹتی نہیں، بلکہ بڑی محبت بھری حقارت، جو سب سے زیادہ محبت وہاں کرتی ہے جہاں سب سے زیادہ حقارت۔ اے میری روح، میں نے تجھے ایسی قائل کرنے کی طاقت دی کہ تو خود عناصر کو اپنی طرف بلاتی ہے، جیسے سورج سمندر کو اپنی بلندی تک اٹھاتا ہے۔ اے میری روح، میں نے تجھ سے ساری اطاعت، گھٹنے ٹیکنا اور چاپلوسی چھین لی۔ میں نے خود تجھے نام دیے، غم دور کرنے والی اور تقدیر۔ اے میری روح، میں نے تجھے نئے نام اور رنگین کھلونے دیے، تجھے تقدیر کہا، گھراؤ کا گھراؤ کہا، وقت کی ناف کہا، نیلا گھنٹا کہا۔ اے میری روح، میں نے تیری مٹی کو ساری حکمت پلائی، ساری نئی شراب اور پرانی سے پرانی مضبوط حکمت کی شراب۔ اے میری روح، میں نے تجھ پر ہر سورج، ہر رات، ہر خاموشی اور ہر تڑپ انڈیل دی، تب تو میرے لیے انگور کی بیل کی طرح ہوگی۔ اے میری روح، اب تو بھری پوری اور بھاری کھڑی ہے، ایک بیل جس کے تھن بھرے ہوئے ہیں، سنہری بھوری انگوروں سے لدی پھندی، اپنی خوشی سے دبی ہوئی، بہتات سے امید بھری، مگر اپنی امید سے شرماتی۔ اے میری روح، اب کوئی روح اتنی محبت بھری، گھیرنے والی اور کشادہ نہیں۔ مستقبل اور ماضی کہاں اتنا قریب ہو سکتے ہیں جتنا تیرے پاس۔ اے میری روح، میں نے تجھے سب کچھ دے دیا، میری ہتھیلیاں تجھ سے خالی ہو گئیں، اور اب تو مسکراتی اور اداس ہو کر پوچھتی ہے، ہم میں سے کسے شکریہ ادا کرنا چاہیے؟ دینے والے کو نہیں شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ لینے والوں نے لیا؟ کیا دینا ضرورت نہیں؟ کیا لینا رحم نہیں؟ اے میری روح، میں تیری اداسی کی مسکراہٹ سمجھتا ہوں، تیری بہتات خود تڑپ بھرے ہاتھ پھیلا رہی ہے،
तेरा भरपूर पन लहरों वाले समंदर में झांकता, ढूंढता और इंतजार करता है। बहुत भरी हुई की तड़प तेरी मुस्कुराती आंखों के आसमान से झांकती है, और सच है मेरी रूह, तेरी मुस्कुराहट देखकर कौन आंसू ना बहाए। फरिश्ते भी तेरी ज्यादा मेहरबानी की मुस्कुराहट से रो पड़ते हैं। तेरी मेहरबानी और ज्यादा मेहरबानी शिकायत और गिला नहीं चाहती, मगर तेरी मुस्कुराहट आंसू मांगती है। तेरी कांपती जबान सिसकियां मांगती है। क्या हर रोना शिकायत नहीं? क्या हर शिकायत इल्ज़ाम नहीं? तू खुद से यूं कहती है। इसलिए मेरी रूह, तू अपना दर्द बहाने की बजाय मुस्कुराती है। आंसुओं के सैलाब में अपना दर्द नहीं बहाती, अपने भरपूर पन का दर्द, अंगूर की बेल का अंगूर काटने वाले और छुरी का दर्द। मगर अगर तू ना रोए, अपनी अर्गवानी उदासी को आंसुओं से हल्का ना करे, तो तुझे गाना पड़ेगा। ऐ मेरी रूह, देख मैं खुद मुस्कुरा रहा हूँ, जो तुझे ये पेश गोई कर रहा था तेज गीत का, यहाँ तक के सारे समंदर खामोश हो जाएं तेरी तड़प सुनने को। यहाँ तक के खामोश तड़प भरे समंदरों पर कशिश आज़ाद चले, वो सुनहरी अजूबा जिसके गिर्द अच्छी बुरी अजीब चीज़ें छलांग लगाती हैं। बहुत से बड़े छोटे जानवर भी, जो कुछ भी हल्के अजीब पाँव रखता है, भूरी राहों पर दौड़ सकता है, सुनहरी अजूबे की तरफ, आज़ाद मर्जी की कश्ती की तरफ, और उसके मालिक की तरफ। वो मालिक अंगूर काटने वाला है, हीरे जड़ी छुरी लिए इंतज़ार में, तेरा बड़ा छुड़ाने वाला। ऐ मेरी रूह, वो बेनाम जिसका नाम सिर्फ आने वाले गीत ढूंढेंगे, और सच तेरी सांस में पहले ही आने वाले गीतों की खुशबू है। तो पहले ही जल रही है और ख्वाब देख रही है, गहरी गूंजती तसल्ली के किनारों से प्यास बुझा रही है। तेरी उदासी पहले ही आने वाले गीतों की खुशी में आराम कर रही है। ऐ मेरी रूह, अब मैंने तुझे सब कुछ दे दिया, अपना आखिरी भी। मेरी हथेलियाँ तुझसे खाली हो गई कि मैंने तुझे गाने को कहा। देख, ये आखिरी चीज़ थी जो मुझे देनी थी, कि मैंने तुझे गाने को कहा। अब बता बता, अब हम में से किसे शुक्रिया अदा करना चाहिए? बेहतर है मेरे लिए गा गाए मेरी रूह, और मुझे शुक्रिया अदा करने दे। यूं कहा ज़रतुश्त ने। रक्स का दूसरा गीत। हाल ही में मैंने तेरी आंखों में झांका है जिंदगी, तेरी रात वाली आंखों में सोना चमकता देखा, मेरा दिल खुशी से रुक गया। एक सुनहरी कश्ती देखी जो स्याह पानी पर चमक रही थी, डूबती उठती फिर उभरती सुनहरी लहरों वाली कश्ती। मेरे पाँव पर, मेरे नाच के पागल पाँव पर तूने एक नज़र डाली, हंसती, पूछती, पिघलाती, लहराती नज़र। अपने छोटे हाथों में सिर्फ 2 बार खड़खड़ाया, मेरे पाँव पहले ही पागल नाच में उछलने लगे। मेरी एड़ियाँ उठीं, मेरे अंगूठों ने सुना कि तू क्या कहना चाहती है, क्योंकि नाचने वाले के कान उसके अंगूठों में होते हैं। मैं तेरी तरफ छलांग लगा कर आया, तू मेरी छलांग से पीछे हट गई। तेरी भागती उड़ती बालों की ज़बानें मेरी तरफ सीटी मारती आईं। तेरी तरफ से और तेरे सांपों से मैं पीछे हटा, तब तू आधी मुड़कर खड़ी हो गई। तेरी आंखें तड़प भरी, तेरी टेढ़ी मुस्कुराहट से तू मुझे टेढ़े रास्ते सिखाती है। टेढ़े रास्तों पर मेरे पाँव धोखा सीखते हैं। करीब हो तो मुझे डर लगता है, दूर हो तो मोहब्बत करता हूँ। तेरा भागना मुझे खींचता है, तेरा ढूंढना मुझे पकड़ता है। मैं दुख बर्दाश्त करता हूँ, मगर तेरे लिए क्या नहीं कर सकता। तेरी ठंडक आग लगाती है, तेरी नफरत लुभाती है, तेरा भागना रोकता है, तेरी हंसी मजबूर करती है। कौन तुझसे नफरत ना करे? ऐ अजीम औरत जो बांधती है, लपेटती है, लुभाती है, ढूंढती है, पाती है, कौन तुझसे मोहब्बत ना करे? ऐ मासूम बेसब्र हवा जैसी तेज, बच्चों जैसी आंखों वाली गुनाहगार, अब तू मुझे कहाँ ले जा रही है? ऐ शरारती खूबसूरत, और फिर मुझे छोड़कर भाग जाती है। ऐ मीठी नाशुक्री लड़की, मैं तेरे पीछे नाचता हूँ, तेरी हल्की सी निशानी पर भी चलता हूँ। तो कहाँ है हाथ दे, या बस एक उंगली? यहाँ गारें और झाड़ियाँ हैं, हम भटक जाएंगे। रुक, खड़ी हो जा, देख नहीं रही उल्लू और चमगादड़ उड़ रहे हैं, मुझे बेवकूफ़ बना रही है। ऐ चमगादड़, ऐ उल्लू, हम कहाँ हैं? कुत्तों से सीखा है यूं भौंकना और चीखना, अपने छोटे सफ़ेद दांत मीठे अंदाज में दिखाती है। घुंघरियाले बालों के नीचे से शरारती आंखें घूरती हैं। ये वादी और पहाड़ पर नाच है, मैं शिकारी हूँ,
تو میرا کتا بنے گی یا شکار؟ اب میرے پاس اور جلدی اے شرارتی بھاگنے والی، اب چھلانگ لگا اور پار۔ افسوس چھلانگ میں خود ہی گر گیا۔ دیکھ میں پڑا ہوں اے شرارتی ساتھی اور رحم مانگ رہا ہوں۔ میں تیرے پیچھے ایک میٹھے شکار میں جانا چاہتا ہوں، محبت کے شکار میں، پھولوں والی جھاڑیوں میں، خاموش اور مدھم جگہوں میں، یا جھیل کے پاس جہاں سنہری مچھلیاں ناچتی اور تیرتی ہیں۔ اب تھک گئی، ادھر بھیڑیں اور شام ہے، پیچھا ختم کریں۔ چرواہے کی بانسری پر سونا میٹھا نہیں؟ اتنی تھک گئی کیا؟ میں تجھے اٹھا لوں گا، بس بازو ڈھیلے کر دے۔ اور اگر پیاسی ہے تو میرے پاس کچھ ہے، مگر تو اسے پینا پسند نہ کرے گی۔ افسوس یہ لانتی چست لچکدار سانپ اور پھسلن والی جادوگرنی تو کہاں چلی گئی؟ مگر میرے چہرے پر تیرے ہاتھ کی 2 جگہ خارش ہو رہی ہے۔ میں واقعی تھک گیا ہوں تیرا چرواہا بننے سے، ہمیشہ بھیڑ جیسی نرم اور فرما بردار رہنے سے۔ اے جادوگرنی، اب تک میں تیرے لیے گاتا رہا، اب تو میرے لیے چیخ۔ میرے کوڑے کی تال پر چیخ اور دوڑ۔ کیا میں کوڑا بھول گیا؟ نہیں بھولا۔ تب زندگی نے جواب دیا، اپنے نرم کان بند رکھتے ہوئے، اے زرتشت، اتنا زور سے کوڑا نہ مار۔ تمہیں پتا ہے شور خیالوں کو مار دیتا ہے، اور اب میرے پاس بہت نازک خیال آ رہے ہیں۔ ہم دونوں ٹھیک ٹھیک شرارتی اور برے نہیں ہیں، اچھائی اور برائی سے پرے ہم نے اپنا جزیرہ اور سبز چراگاہ پا لی ہے، صرف ہم دونوں۔ اس لیے ایک دوسرے سے محبت کرنی چاہیے، اور اگر دل سے دل تک محبت نہ بھی ہو، کیا اس لیے نفرت کرنی چاہیے کہ میں تجھ سے محبت کرتی ہوں، اور اکثر بہت زیادہ، یہ میں جانتی ہوں۔ وجہ یہ ہے کہ میں تیری حکمت سے جلتی ہوں۔ افسوس یہ پاگل بوڑھی حکمت، اگر ایک دن تیری حکمت تجھے چھوڑ دے تو میری محبت بھی جلدی چھوڑ دے گی۔ پھر زندگی نے سوچتے ہوئے پیچھے مڑ کر اور ارد گرد مڑ کر دیکھا اور آہستہ سے بولی، اے زرتشت، تو مجھ سے کافی وفادار نہیں، تو مجھ سے اتنی محبت نہیں کرتا جتنا کہتا ہے۔ مجھے پتا ہے تو جلد مجھے چھوڑنے کا سوچ رہا ہے۔ ایک پرانی بھاری گھنٹی ہے، رات کو تیری غار تک گونجتی ہے۔ جب تو آدھی رات کو اس کی گھنٹی سنتا ہے، 1 سے 12 کے درمیان سوچتا ہے، اے زرتشت، میں جانتی ہوں تو مجھے چھوڑنے کا سوچتا ہے۔ ہاں، زرتشت نے ہچکچاتے ہوئے کہا، مگر تو بھی جانتی ہے۔ اور اس نے اس کے کان میں کچھ کہا، اس کے الجھے پیلے بے وقوف بالوں کے درمیان، یہ جانتی ہے اے زرتشت، کوئی نہیں جانتا۔ اور ہم نے ایک دوسرے کو دیکھا، سبز چراگاہ کی طرف جس پر ٹھنڈی شام چھا رہی تھی، اور اکٹھے روئے۔ تب زندگی مجھے میری ساری حکمت سے بھی زیادہ پیاری لگی۔ یوں کہا زرتشت نے۔ 1 اے انسان کان لگا۔ 2 گہری آدھی رات کیا کہتی ہے۔ 3 میں سوئی تھی۔ 4 اب خواب کے اختتام پر جاگ گئی۔ 5 دنیا گہری ہے۔ 6 دن سے بھی گہری۔ 7 اس کا دکھ گہرا ہے۔ 8 خوشی دل کے درد سے بھی گہری۔ 9 دکھ کہتا ہے مر جا، چلی جا۔ 10 مگر خوشی ابدیت چاہتی ہے۔ 11 گہری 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 ابدیت چاہتی ہے۔ 12